بسم الله الرحمن الرحيم وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. سابق آیتوں میں نافرمانوں کا مشرک قرآن اور قرآن کے ساری چیزوں کا انکار اسلام دین اسلام رسول کی نبوت رسول کی اتباع کرنے والے مسلمانوں کی مخالفت مسلمانی طریقوں کی مخالفت کرنے والے کرتے رہے زندگی گزارتے رہے موت سے پہلے توبہ نہیں کیے ان کی عادتیں ان کا برا انجام فرشتے روح قبض کرتے وقت پر ان کی کیفیت وہ ساری تفصیلات کئی حقائق کے تذکرے کے بعد ذکر کی گئی تو اس کا مفہوم ہے مخالف اس کا عکس آج کی ان آیتوں میں ابتدائے اسلام میں یہ کیفیت رہی سو یہ کیفیت آج بھی قرآن کے ہر آیت اس کے پس منظر کے بعد ترجمہ اس کے مطلب کو جانے تو یہ سمجھ میں آئے گا یہ یقین ہونے لگے گا یہ اللہ تعالیٰ کا کلام آج اس دنیا کے لیے اس دنیا میں رہنے والوں کے لیے اس دنیا میں جو زندہ ہیں جو سن رہے ہیں ان کے لیے جو بگڑے ہیں ان کے بگاڑ کو سدھار کے لیے ایسا لگے گا گویا آج اور کل ابھی تازہ کلام نازل ہوا ہے یہ کلام پاک کی شان ہے اس لیے قرآن قیامت تک کے لیے انسان کی ہدایت اور رہنمائی ہے پس منظر یہ تھا جس طرح سابقہ تفسیر میں ان آیتوں میں ذکر کیا گیا دین اسلام کی نفرت بھرنے کے لیے اس کو ختم کرنے کے لیے مکے کی صورتحال یہ تھی مکے کے اطراف و اکناف بھی دور دراز تک بھی کم و بیش یہی تھا حج کی مناسبت سے حج کے سیزن سے حج والی عبادت حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے جب سے برابر قائم ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے ابتدا تاریخ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے پہلے سے فرشتے حج کیا کرتے تھے فرشتوں نے تعمیر کیا تھا وہ بنیاد نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے طوفان کے زمانے میں اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے بنوایا اور اس کے اوپر اس کی تعظیم اس کا احترام اس کی اطاعت اس کی عبادت برابر چلتے رہے انسانوں نے عبادت جڑے رہے عبادت کا نام دیے مذہب کا نام دیے کہ ہم دین ابراہیم ہی کے اوپر قائم اور باقی ہیں لیکن طور طریقے عادات اطوار فکر سب کچھ اس میں کتے کی بنیاد پر رسم و رواج کی بنیاد پر بدل گئی اب اس پس منظر پر آج بھی مسلمان قرآن کے نازل ہونے کے بعد اپنے آپ کو مسلمان نام کے ساتھ لباس کے ساتھ کھانے کے ساتھ تہواروں کے ساتھ لیکن اس کے سارے عملی فکر کے اندر بعض چیزوں میں اسلام کے طریقوں کا مظاہرہ اور دیگر اپنے معاملات کے اندر قرآن اور اس کے احکام و طریقے سے بتائے طریقے کی پرواہ نہیں کرنا اپنے غرض کی تکمیل کرنا اس کے اوپر چل پڑنا ایک چیز ہے یہ دوسروں کو بھی چڑھانے کی کوشش کی کرتے رہے ارے یہ تنگ نظری چھوڑو کرو جو قرآن سے روکنا ہے غیر مسلم تو ہے چھ نام تھا ان کا بھی دین کا اسلام کا اب یہاں پر بھی حضور اکرم کو وہ زمان حج کے موسم میں دو قسم کے لوگ آتے تھے ایک تو عبادت کے عنوان سے
मुशरिकीन मक्का, जैसा कि तफसीली आयत से जुड़ी हुई पहली आयत में जिक्र कर दिया गया। मक्के में दाखिल होने के जितने रास्ते थे, हर नुक्कड़ के ऊपर खद आवर शख्सियतें, कौम के अंदर मशहूर मारूफ शख्सियतें, जिनकी ज़बान चलती हो, जिनकी लोग सुनना चाहते हो, सुनकर असर लेते हो, ऐसे 25 से ज़ायद अफराद का इंतखाब किया। जो भी आता तो कहते कि देखो इस मक्के के अंदर एक शख्स है जिसका नाम मोहम्मद है, उसकी इत्तबा करने वाले भी हैं गिनती में फलां फलां फलां, देखो उनसे मिलने की कोशिश नहीं करते, उनकी सुनना भी नहीं, अगर सुनोगे तो जादुई असर है उसके ज़बान में, दिल की गहराई तक छूने लगता है, तुम्हारे दीन के अंदर बिगाड़ और तजलजुल वाली कैफियतें पैदा हो जाती हैं। ये तफसीलात गुजर चुकी हैं। ये दूसरा पहलू, बहुत सारे इसकी नबी आखिर जमा के आने की खबर तो चल रही थी करीब 1000 बरस से पहले तक, और हर मुकद्दस किताब के ज़रिए से, चुनाचे बादशाह तुब्बा, उनके यमन के बादशाह का लक़ब है, कोई 1000 बरस पहले जब आया था मदीने के ऊपर हमला करने के लिए, तो वहाँ के यहूदियों ने जो उसके पहुँच में आए थे, उलमा रब्बानीन यानी मुर्शद के दर्जा, विलायत विलाहियत में अपने आप को पना रब से रब्बानी, इन्होंने तौरात के ज़रिए से पढ़ी गई तिलावतें, माना और तर्जुमा देखकर, अलामतें आसार देखकर अंदाज़ा लगाया, अरे ये तो वही मकाम है जिसमें नबी आखिरुज़्ज़मा आकर ठहरने वाले हैं। जब वो लड़ाई वगैरह से फारिग होकर निकला, उस वक्त उसके फौजी लश्कर के अंदर ये जो अहले इल्म थी, हर फौजी लश्कर में होता है, हर फौजी लश्कर, वो क्यों, मुसलमानों के हर फौजी लश्कर में जिनका तारुफ होता नहीं, एक दिन की हर चीज पर अमल, वो अल्लाह के लिए फना, जान अल्लाह के लिए, सांस अल्लाह के लिए, आखिरी मंजिल शहादत की है, वो मुझे मिल जाए। शहर हैदराबाद के अंदर भी यूसुफ़ैन के जो दरगाह, किसी एक इशारे से मालूम होने पर लोगों में तारुफ, ये अल्लाह के दो बंदे फौजी लश्कर, गैर मामूली, तबन अचानक जो कैफियत जाहिर हो गई, मंजर पर आ गए, मंजर पर आ गए। उन्हीं के बारे में है, एक साहिब थे विलायत के दर्जे में फायज, ज़ाहरी तौर पर विलायत से हटी हुई कैफियत बरहना जो शरीयत में इजाज़त नहीं, लिबास के साथ हो गए बरहना, चुनाचे बरहना शाह सबसे नाम नहीं, वही साहब जो कभी एक इंच कपड़ा बदन पे नहीं रखती, दीवानगी जैसी हालत में रहा करती, जब ये इस लश्कर के अंदर औरंगज़ेब की इन दोनों की जो इन दोनों के ऊपर ये साहब की नज़र पड़ी, तो इन्होंने शनाख्त कर ली, तो फौरन दूसरे के सर से एक रुमाल को खींचा और अपने शर्मगाह को ढांका, जब पूछा तो फिर बाद में वो चीज़ आगे बढ़ गई, तो फिर कपड़ा उतार कर फेंक दिए। वजह दरियाफ्त करने पर बताया, कपड़े पहनना है, शर्महया करना है, जिस्म छुपाना है, इंसानों को हुक्म है इंसानों के लिए, मुझे आज तक इंसान नजर नहीं आ रहे, तो फिर यह क्या है, जब मैं नज़र पर तो कोई कुत्ता दिख रहा, कोई बिल्ली दिख रहा, कोई फलान दिख रहा, कोई फलान दिख रहा, फलान दिख रहा, ये वही बात थी सैकड़ों हजारों की, ऐसा है वो मंदिर के लिए मंजिल तय करना पड़ता है, ज़ाहिर नहीं, ज़ाहिर के पीछे हकीकत दिखाई देती है, जब आ गई तो खुदा दिखाई देता है, खुदा का हाजिर नाजिर का, आज दो इंसान नजर आए, हकीकत में इंसान,
लिहाजा मैंने कपड़ा लपेट लिया। ये वाक़या सुनाना मकसद नहीं है। इस जैसे कैफियत के लातादाद हैं, लातादाद हैं, तो वो क्यों शरीक होते थे? सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि शहादत नसीब हो जाए तो दीन इस्लाम के सारे मंजिलों के तय करते हुए शहादत की मौत हो जाएगी और अल्लाह ताला को कुर्बानी से बढ़कर कोई और चीज़ नहीं है जो ज़्यादा प्यारी। उसके मशहूर प्रैक्टिस के लिए जान के लिए बिता तो इबादत करार दे दिया, अपने माल को शब और रोज़ खैरात करो। हम रसूल बैठ के देते यार, एक मर गया तो तीसरे दिन हम कर फॉर्मेलिटी पूरी करी, जो बैठेंगे पढ़ेंगे कोई सिमटे तो सिम करेंगे, हम और कहीं भी करेंगे ज़्यादा, या इतनी देर हो बार अफसा कर लेंगे, ये शिकायत एतराज़ करना नहीं। हमारे अमल और तरीक़े और फिक्र के अंदर आसमान और ज़मीन का फ़र्क है। इस फर्क को मिटाने के बाद जब होगा, इस फर्क को मिटाने के बाद बात आएगी, तो अलगरस जब वो लोग देखकर बादशाह यमन से जो तुब्बा था कहे कि आपकी फौजी मुहिम ख़त्म हो गई, जो 200-400 से ज़्यादा की तादाद में थे, इतने अल्लाह वाले थे, सब कुछ तलाश थी, इंतज़ार थे आखिर जमा पैगंबर का अलैहिस्सलाम का। सिर्फ इस आयत के तहत एक मफहूम को समझाने के लिए ये जिक्र करना पड़ रहा है। बादशाह से इजाज़त लिया, हमको यहाँ रहने की इजाज़त दे दी, जबकि वो मकाम ऐसा है दुनिया के पूरे मकामों से, वहाँ जो रहता ठहर नहीं सकता, वहाँ जो रहना चाहता बीमार पड़ जाता, सेहत ख़राब हो जाती, वहाँ पर हवा नहीं। अल्लाह ताला ने ये एजाज़ मोजज़े के तौर पर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाद में आपकी दुआ के बाद, आपकी आमद के बाद, अब वही रह सकता है जो सही अकीदे वाला हो, जो हकीकी इश्क और प्यार मोहब्बत का इजहार कर सकता हो। जिंदा मोजज़ा आज भी है, थोड़ा सा फ़र्क ला लो अकीदे में। शान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदीने मदीने के अहाते के अंदर रहने वाली चीज़ों के बारे में, वहाँ के बर्ताव के बारे में फिर रह के बता दो। दुनिया के माहिर से माहिर डॉक्टर की दवा के बाद वो दवा नहीं लगती, जो बीमारी जिस्म पे जाहिर हुई है लेकिन बदन की बीमारी नहीं है, और जब उसको वो हुदूद हरम जो कोई 20 किलोमीटर का खतरा का एरिया रहता है उससे उसको बाहर निकाल दो, कोई दवा की ज़रूरत नहीं, अच्छा हो जाएगा। ये जिंदा मौजूदा आज भी है मक्के में जमजम पानी का, इसलिए मदीने को जाने वाले को कई सफ़ात पर मुश्तमिल उसको आदाब सिखाना पड़ता है सीखने वाले के लिए, वही रूटीन में जाके आने वाले तो जाके आते हैं वगैरह। तो उस वक़्त ये कैफियत को जब सुना हो बादशाह ने फौरन कहा कि एक मकान बनाओ, रजिस्टर नामा लिखा, रजिस्ट्री काफ़ी बनाई, एक को जिम्मेदार करार दिया कि उसको दे दो, मेरी ज़िंदगी में अगर मिल जाए आने वाले पैगंबर मैं मुलाकात करूँगा, ईमान लाऊँगा, तादीम और एहतराम बजा लाऊँगा, अगर मेरी ज़िंदगी में ना मिले या कहास वाला किसी एक को जिम्मेदार बनाए उसको कह देना तुम्हारी ज़िंदगी में आ जाए तो ये रजिस्ट्री उनके हवाले कर देना, फिर उसको कहना उन्हें भी अपने औलाद को नस्ल ब नस्ल ताकीद करते रहना। चुनाचे होते हुए ऐसे 14 ख़ानदान गुजरे, 14 ख़ानदान में हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस वक़्त वो फ़ायज़ थे जब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के लिए निकल पड़े, आने वाले हैं तो बेचैन थे, अभी मदीने में दाखिल होने ही वाले थे हुए नहीं थे, फौरन अबू अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने ग़ुलाम को कागजात देकर दौड़ाया घोड़े पर, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उधर से दूर से देखकर फरमा दिए, उसके कुछ कहने से पहले उसके कागजात हवाले करने से पहले, अच्छा अच्छा तूने वो कागजात लेकर आया है मकान के, तो इस तरीके से हिजरत करने के बाद तुझ ठहरे किसी और के घर में नहीं ठहरे,
आप अपने घर में क़याम किए, वो कागजात की हिफाजत और दयानत के साथ वापस करने के इसमें एहसान और फजल फरमाते हुए आखिर तक हज़रत अबू अय्यूब अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को भी उस मकान के 12 मंजिल के ऊपर रहने की इजाज़त दे दी। वो रहे ये चीज़ों के जिक्र के बाद, ये तलाश थी, इंतज़ार था, तो वह हज वाले मौसम में हर इलाके से दूर दराज से ममलकतों से आने वाले, शहरों से आने वाले, अजला से बस्तियों से आने वाले जब निकलते तो बाजवे उनको ताकीद करके करते कि देखो जब जा रहे हो तुम मक्के को, जो नबी के आने का तस्किरा है उसके बारे में मालूमात हासिल करके आना, हमको बताना। वही मफहूम है आज के आयत में, वकील लिल्लज़ीन तख़ौ माज़ा अंज़ल रब्बुकुम। ये तख़्वे वाले मुखलिस ईमान की तलाश, ईमान पर क़ायम रहकर अपने आप को पाक साफ करने वाले, जब इन लोगों के साथ जब ये लोग से इनसे पूछा गया कि तुम्हारे रब ने क्या नाजिल किया, नबी को नाजिल किया, नबी को भेजा, फलान को भेजा, जवाब बन पड़ता खालु खैर, उनका जवाब था मुनकिन इनका, जब इनसे भी यही चीज़ माजा अंतरा रब को, उन्होंने जवाब दिया था खालु असातीर अव्वल अव्वली, ये सारी मन घड़त बातें हैं, तुम इनको सुनना नहीं, इसको कान पे ध्यान देना नहीं, बल्कि कान में रुई लगा ले के फिरो, उसका आमना सामना भी नहीं करना, ये कहा करते थे। और ये कहा करते थे जब इनके सामने वही लोगों ने बात की, उन्हों कहने लगे कि हम अपनी बस्ती से जो आए नुमाइंदे सबसे बुरे और बदतर नुमाइंदे कहलाएंगे, उसी मुहिम के लिए निकले हैं, हम मिले बगैर नहीं जाएंगे, हम मालूम किए बगैर नहीं जाएंगे, हम हकीकत जानकर ही जाएंगे। तब तर्जुमा अब आयत का मफहूम समझ में आएगा, जब ऐसे लोगों से पूछा जाएगा तो तुम्हारे रब ने क्या नाजिल किया, क्या भेजा है, तो उनका जवाब यही था जो हक है, सच है, अच्छा है, यानी हक कुछ छुपाए बहुत खैरा, सब कुछ खैर ही खैर। उसकी वजात बीसों सब दीन का तरीक़ा, ईमान, उसकी हकानियत, इस्लाम जो जो चीज़ों का हुक्म देता है। ऐसा कहने वालों के लिए, ऐसा समझ कर आगे बढ़ने वालों के लिए ये इंसान के अंदर नेकी की सिफत है, तो ऐसे वो तमाम लोग क़ैद कुल्या क़यामत तक के लिए बताए, लिल्लज़ीन अहसनु फ़ी हाज़िहि दुनिया, इस दुनिया के अंदर सबसे अच्छा बेहतर खैर जो अमल करते रहते हैं। अल्लाह ने फरमाया खैर करने वाले के लिए, अच्छा सोचने वाले के लिए, अच्छा करने वाले हसन आप अच्छा ही होगा, क्या अच्छा होगा, दुनिया में खैर बरकत, दुनिया की ज़िंदगी बाग बरकत होगी, इत्मीनान सुकून का खतल बाई से रंजो गम नहीं, इसको शहादत कहते हैं, इस उनवान के ऊपर दुनियादारी के लिए, वो जागी जायदाद में मेरी जागी जायदाद शरीक करा जाता मैं उसको मार देता हूँ, मेरे उसमें कर देता मैं इसको हक को छुपा देता हूँ, मैं उसकी दौलत को छुपा देता हूँ। माँ बीमार हुई दवाखाने में शरीक, बुढ़िया किसी महल का बात हुआ, नामों से लेना देना, कभी नाम जाने की कोशिश नहीं करना, क्या करोगे नाम जानकर, वाकया दो बेटे रूह परवाज़ हो गई, एक बेटे ने कहा मैं सीधा जल्दी से घर जाकर इंतजाम करता हूँ, छोटे बेटे कहा कि दवाखाने से उसको लेकर आ जाना लाश को, काफ़ी मालूमता वाली ही थी, आखिर वक्त तक भी ये जेवर नाम की चीज़ औरत के अंदर एक फितरत है, चाहे 80-90 साल की भी हो जाने दो, अपना जेवर किसी को हैंडओवर करने के लिए राजी नहीं होती। ये मैंने भी एक बड़ी बी से कहा, एक बड़ी बी से कहा कि तुम अपने बच्चे की शादी वारा के मसले के अंदर फलां बेचैन परेशान हो,
क्यों नहीं, आपके पास ये सब कुछ इंतज़ाम है, आपके हाथ में आपके गले में इतना बहुत सा सेवर है, आप अपनी बेटी के हवाले कर दो। फौरन बेख्तियार बिला किसी सोचे समझे कि जवाब देने लगी, ये हरगिज हो नहीं सकता, आखिर सांस तक ये गला खाली नहीं रह सकता, ये हाथ खाली नहीं रह सकता। इस्लाम ने कहा ये जेवर सोना चांदी औरत के लिए पहनना गुनाह नहीं है, जायज़ है, पहनना गुनाह नहीं है, जायज़ है। क्या सुन्नत है बोला, क्या मुस्ताहब है बोला, क्या फ़र्ज है बोला, क्या वाजिब है बोला, कुछ भी नहीं बोला। अगर वो पहने जायज़ है, गुनाह नहीं, लेकिन उसका बर्ताव करते हैं जैसे लाजिम में ज़रूरी है, फर्ज है, खैर कर लिया, इजाज़त है। अब हो रहा रज़ी अल्लाह ताला अपने बच्चों को सिर्फ चमकेली डोरी को घिटिया मारकर बस ये जेवर के तौर पर इस्तेमाल कर, खानदान रसूल में भी ऐसे ही था। यहाँ अमल को देखना नहीं चाहती, मना तो नहीं है पहनिया, अलगरज उसमें जब वो लाश को लेकर आया, बाद में देखा भाई ने पूछा वो जेवर था ना, कहने को मैं नहीं जानता। देखिए मस्जिद के चक्कर काटने वाले, मस्जिद के चक्कर काटने वाले आवक जाओ, आखिर वक्त है क्या, मैं नहीं जाऊँ। आमानी एतबार से तो अल्लाह ताला के जो भी इस दुनिया के अंदर ईमान ये है, जिंदगी हर शोबे के अंदर जो अच्छा करेगा तो उसका अंजाम अच्छा ही होगा, न सिर्फ अच्छा होगा दुनिया में भली होगी बल्कि आखिरत में जो मुकाम पता करेगा बहुत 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 अच्छा होगा। नेमत दारुल मुत्तकीन, देखो आखिरत का मुकाम अंजाम कितना अच्छा बेहतर है तुम समझ नहीं सकते। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आज तक किसी इंसान के कमाल से कमाल तरीके से सोचने समझने वाले के दिमाग के अंदर ख्याल तसव्वुर तक नहीं आया, वैसी चीज़ का नाम है जन्नत और जन्नत की नेमतें आज तक किसी के कान सुन नहीं पाए, सुनेंगे कैसे, जो गया सो आया, वो गैब का पर्दा हटाने वाले नहीं, वो सरप्राइज तो जबिश मिलने वाला है, लेकिन मिलेगा यकीन, उसकी कैफियत कुरान बताता है, इस पर यकीन रखना है। किसी के आँखों ने आज तक नहीं देखा और ना देखेगा, कानों ने नहीं सुना, इंसान के कल्ब और दिमाग में कभी तसव्वुर तक नहीं आया, उसका नाम है। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं बहुत बहुत बेहतर है, बहुत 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 अरबी के अंदर इंतहा दर्जे की सबसे अच्छी चीज़ बताना है जिसके लिए कोई और मिसाल बनने मिल नहीं सकती, उससे उसको तैयारी करने के लिए तो उसके लिए नेमा का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, नाम अलग चीज़ है नेमा, और इसी तरह बुराई में सबसे बुरी है उसके लिए बीसा इस्तेमाल करते हैं, बीसल मसीह गुलाम गुलामदालमतफ़ीन, ये कहते तखवा ये है नेकी, इनके लिए अल्लाह ताला का अज़र मिलेगा। यहाँ आयत के पल्ला है, बात पूरी नहीं हुई लेकिन वक्त के लिहाज से बात यहीं पर रोकते हैं। सुभानअल्लाह।